ट्रांसफार्मर का मेंटेनेंस एंड रिपेयर। सबसे पहले इंस्पेक्शन करेंगे, फिर मेंटेनेंस एंड रिपेयर। मेंटेनेंस एंड रिपेयर इंस्पेक्शन अलग अलग टाइप के होते हैं। कुछ डेली रिक्वायर्ड होते हैं, कुछ मंथली रिक्वायर्ड होते हैं, कुछ क्वार्टरली रिक्वायर्ड होते हैं, हाफ ईयरली एंड ईयरली। तो सबसे पहले बात करते हैं डेली मेंटेनेंस, फिर मंथली, फिर क्वार्टरली, हाफ ईयरली एंड ईयर। इंस्पेक्शन डेली होगा, मंथली होगा, क्वार्टरली होगा, हाफ ईयरली होगा एंड ईयर। तो आज अपन सबसे पहले बात करेंगे कि डेली इंस्पेक्शन में अपन किन किन पॉइंटों का ध्यान देते हैं, किन किन पॉइंटों पर गौर करते हैं। ठीक है ना। तो आज इंस्पेक्शन देखेंगे। तो इंस्पेक्शन में डेली इंस्पेक्शन, डेली इंस्पेक्शन में सबसे पहले आप ट्रांसफार्मर के पास जाओगे तो आपको यदि कोई हमिंग नॉइज, ज्यादा तेज आवाज सुनाई दे तो आप उसको नोट करें। उसकी वजह क्या हो सकती है? नॉइज। नॉइज की वजह क्या हो सकती है? नॉइज रेडिएटर से आ सकती है या फिर ट्रांसफार्मर के टैंक के अंदर से आ सकती है। यदि रेडिएटर से आ रही है, रेडिएटर से आ रही है, इसका मतलब रेडिएटर लूज हो गए हैं। टैंक से कनेक्शन होता है रेडिएटर का, तो वहां कनेक्शन लूज हो गया है, तो आपको हमिंग नॉइज सुनाई देगी, बहुत तेज आवाज सुनाई देगी। फर्स्ट कॉज। सेकंड क्या हो सकता है कि जो अपनी कोर है ट्रांसफार्मर टैंक के अंदर, उस कोर को बहुत सारे लेमिनेशंस होते हैं जिनको आपस में मिलाकर के कोर तैयार की जाती है, वहां कनेक्शन लूज हो सकता है। बोल्ट से उनको टाइट किया जाता है तो वहां वो बोल्ट ढीले हो सकते हैं, जिसकी वजह से भी अपने को आवाज आ सकती है। तो कोर से आवाज आ सकती है। अपन मेनली कह सकते हैं कि ये आवाज आपको मेनली मैकेनिकली सुनाई देगी, है ना। मैकेनिकल प्रॉब्लम, कौन सी प्रॉब्लम है? मैकेनिकल। ठीक है। ये डेली की डेली इसको सही नहीं कर सकते हैं। जब अपन हाफ ईयरली या ईयरली इसका शटडाउन लेंगे उस टाइम पर इन चीजों को ठीक किया जाता है। ठीक है। अगर नॉइज आ रही है तो अपन थोड़ा सा ज्यादा ध्यान रखेंगे इस ट्रांसफार्मर का, लेकिन इसको डेली सही नहीं कर सकते। ओके। सेकंड पॉइंट है ऑयल लेवल। ऑयल का लेवल चेक करेंगे, ट्रांसफार्मर ऑयल का लेवल चेक करेंगे। ये लेवल कहां पर चेक किया जाता है? कंजम्पटर। एक मैग्नेटिक टाइप का गेज होता है, मैग्नेटिक गेज जिसको बोलते हैं। तो एक मैग्नेट कंजर्वेटर के बाहर लगी होती है, उससे एक पाइप जुड़ा होता है जो एक मैग्नेट के साथ में एक बोन कंजर्वेटर के अंदर लगी हुई होती है। उससे अपने को रीडिंग दिखाई देती है, ऑयल का लेवल शो होता है कि ऑयल का लेवल ठीक है या नहीं है। यदि ऑयल का लेवल कम है तो अपन ऑयल की फिलिंग करेंगे। ठीक है। ये काम रेगुलर बेसिस पर किया जाता है। ओके। थर्ड पॉइंट है टेम्परेचर। टेम्परेचर अपन एयर वाइंडिंग का अलग टेम्परेचर चेक करते हैं, एचवी वाइंडिंग का टेम्परेचर चेक किया जाता है। यदि अपने पास टर्सरी वाइंडिंग है तो टर्सरी वाइंडिंग का भी टेम्परेचर चेक किया जाएगा और कोईल का टेम्परेचर। टेम्परेचर की रेंज क्या होनी चाहिए, किससे अबव नहीं जाना चाहिए टेम्परेचर, टेम्परेचर क्यों बढ़ जाता है, टेम्परेचर बढ़ने के क्या कारण हो सकते हैं। तो एक नॉर्मल वजह है लोड और एनवायरनमेंट टेम्परेचर। यदि लोड बढ़ गया है ट्रांसफार्मर पर तो टेम्परेचर बढ़ेगा, वाइंडिंग का टेम्परेचर बढ़ेगा, वाइंडिंग का टेम्परेचर बढ़ेगा तो ऑयल का टेम्परेचर। ठीक है। सेकंड क्या हो सकता है? एनवायरनमेंट का टेम्परेचर। गर्मियों के दिनों में
वाइंडिंग का टेम्परेचर बढ़ने के दो कोज हो सकते हैं, फर्स्ट लोड, सेकंड एनवायरमेंट टेम्परेचर। और यदि कोई अनहोनी की नजर आ रही हो, इसका मतलब क्या हो सकता है, हॉट। क्या हो सकता है, हॉट। तो तीन वजह हो सकती है टेम्परेचर के बढ़ने की। तो फर्स्ट कोज क्या है, फर्स्ट कोज क्या है, फर्स्ट कोज एनवायरमेंट का टेम्परेचर, सेकंड कोज लोड, थर्ड कोज हॉट। समझ ले। अब ये टेम्परेचर कहां तक बढ़ सकता है और टेम्परेचर के बढ़ने से प्रॉब्लम क्या है। टेम्परेचर बढ़ता है तो प्रॉब्लम होगी इंसुलेशन। किसको, जो आपने यूज किया। तो एक इंसुलेशन की आपने, मैंने पढ़ाया था ना इंसुलेशन, क्लास ए, क्लास बी, क्लास सी, एफ, एच पढ़ाया था ना क्लास में। तो उनका टेम्परेचर फिक्स होता है कि ये कितने डिग्री तक काम कर सकता है ये इंसुलेशन। तो उससे अबव यदि टेम्परेचर जाएगा तो इंसुलेशन फेलियर, शॉर्ट सर्किट तो बहुत। ठीक है। तो अपने को ध्यान रखना है कि टेम्परेचर 70 डिग्री सेंटीग्रेड से अबव ना हो, ये अपना सेफ्टी पॉइंट। तो जैसे ही टेम्परेचर 60 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास आता है तो अपन फैन ऑन कर देते हैं। एक कूलिंग के बारे में मैंने बताया था एक बार कि कूलिंग 4 प्रकार की होती है। कौन कौन सी है, ऑयल, नेचुरल, एयर नेचुरल, ऑयल नेचुरल, एयर फोर्स्ड, ऑयल फोर्स्ड, एयर नेचुरल, ऑयल फोर्स्ड, एयर फोर्स्ड। ये 4 तरीके की अपन कूलिंग की बात करते हैं। ये 4 तरीके की कूलिंग। अब यदि टेम्परेचर 60 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास आ गया तो ऑयल को तो अपन नेचुरली रखेंगे, ऑयल का सर्कुलेशन नेचुरल ही होगा, लेकिन एयर क्या हो जाएगी, फोर्स्ड हो जाएगी। एयर फोर्स्ड करने के लिए क्या यूज करेंगे, एयर को फोर्स्ड करने के लिए क्या यूज करेंगे, फैन यूज किया जाएगा। तो अपने पास फैन के 2 सेट होते हैं, एक ए सेट कह सकते हो एक को, और एक को बी सेट। 100 MVA तक के ट्रांसफार्मर में 100 MVA ट्रांसफार्मर की रेटिंग MVA में जाती है। 100 MVA तक के ट्रांसफार्मर के अंदर 2 सेट होते हैं 8 फैन, जिनमें से 6 फैन नॉर्मली रनिंग होते हैं और 2 फैन स्टैंड बाई के अंदर होते हैं। 100 MVA ट्रांसफार्मर में फैन के 2 सेट होते हैं, एक ए सेट कहलाता है, दूसरा बी सेट कहलाता है। एक सेट में 8 फैन होते हैं, जिनमें से रनिंग कितने होते हैं, 6 और 2 स्टैंड बाई होते हैं। यदि उनमें से किसी फैन में प्रॉब्लम आती है तो स्टैंड बाई वाला फैन ऑन हो जाता है। ठीक है। तो ये फैन कब ऑन करेंगे, अप्रोक्सीमेट 60 डिग्री सेंटीग्रेड के पास। ठीक है। वहां पर 3-4 पोजीशन होती हैं, एक तो लोकल पोजीशन होती है, एक रिमोट पोजीशन होती है, एक ऑटो में होती है। तो वहां अपन यदि ऑटो में रखते हैं तो टेम्परेचर जैसे 60 डिग्री सेंटीग्रेड आएगा ऑटो में फैन ऑन हो जाएंगे और अलार्म बज जाएगा। अपने पास अलार्म आएगा कि फैन ऑन हो गए हैं। अपन साइड पर जाकर चेक करेंगे कि एक्चुअल में हुए हैं या नहीं हुए, बस ये चेक करना होता है। ओके। उसके अलावा यदि टेम्परेचर 60 डिग्री सेंटीग्रेड से भी अबव जा रहा है फैन ऑन करने के बाद भी, तो फिर अपने पास में क्या बचता है, ऑयल को फोर्स कर सकते हैं। ठीक है। ऑयल को फोर्स करने के लिए क्या यूज करेंगे, ऑयल पंप। ऑयल पंप क्या करता है, ऑयल को सर्कुलेट करता है। जब ऑयल फास्ट सर्कुलेट होगा तो कूलिंग अच्छी होगी, फास्ट कूलिंग, टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा। यदि उसके बाद भी टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या तो ट्रांसफार्मर ओवरलोड है, लोड कम करो उसके ऊपर, या फिर उसके अंदर कोई फॉल्ट है तो ट्रांसफार्मर का शटडाउन लेना पड़ेगा और उसके बाद में उसका फॉल्ट। ठीक है ना। तो थर्ड क्या था, टेम्परेचर। ये हर घंटे रीडिंग ली जाती है टेम्परेचर। अपने पास नोटशीट होती है, उसको भरना होता है, हर घंटे रीडिंग लेते हैं। तो फर्स्ट नॉइज को ध्यान देंगे, सेकंड ऑयल लेवल हो गया, थर्ड टेम्परेचर, फोर्थ पॉइंट है
सिलिका जेल। सिलिका जेल का नॉर्मल कलर क्या होना चाहिए? ब्लू। सिलिका जेल का काम क्या है? नमी को या मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करना। कलर क्या होता है? ब्लू। नॉर्मली सिलिका जेल का कलर ब्लू कलर। कहां भरी हुई होती है सिलिका जेल ट्रांसफार्मर के अंदर? ब्रीदर। ट्रांसफार्मर का ये टैंक है, टैंक के पास में क्या लगा होता है? कंजर्वेटर। तो ये कंजर्वेटर हो गया, और कंजर्वेटर से एक टैपिंग लेते हैं, और यहाँ पर क्या लगा हुआ होता है? ब्रीदर। तो इस ब्रीदर के अंदर कौन सी जेल भरी हुई होती है? सिलिका जेल। तो ये होती है अपनी जेल। एक पॉइंट एनवायरमेंटली ठीक है। जब लोड बढ़ता है, लोड बढ़ेगा तो वाइंडिंग, लोड बढ़ेगा तो वाइंडिंग गर्म होगा, वाइंडिंग गर्म होगी तो ऑयल गर्म होगा, ऑयल गर्म होगा तो फैलेगा, ऑयल फैलेगा तो कहाँ जाएगा? कंजर्वेटर टैंक के अंदर जाएगा। तो कंजर्वेटर में जब ऑयल नहीं था तो क्या था? एयर। तो जब ऑयल भरेगा तो एयर कहाँ जाएगी? बाहर जाएगी। कहाँ से? ब्रीदर के। जब लोड कम होगा तो टेम्परेचर, वाइंडिंग का टेम्परेचर कम हो जाएगा। कम होगा तो ऑयल ठंडा हो जाएगा। ऑयल ठंडा होगा तो वापस तो ऑयल कहाँ से वापस आएगा? कंजर्वेटर से वापस टैंक में आ रहा है। ठीक है। तो अब जब ऑयल यहाँ से टैंक में आ गया तो कंजर्वेटर में कुछ जगह पर क्या होगा? एयर वापस आ जाएगी। वो कहाँ से आएगी? ब्रीदर से। एनवायरनमेंट से ब्रीदर। अब जो एनवायरनमेंट के अंदर एयर होगी उसके अंदर मॉइस्चर भी होगा। उस मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कौन कर लेता है? सिलिका जेल। यदि मॉइस्चर को एब्जॉर्ब ना करने दे, मॉइस्चर सिलिका जेल यहाँ ना भरे, तो ये मॉइस्चर कहाँ जाएगी? टैंक कंजर्वेटर के अंदर जाएगी। उस मॉइस्चर की वजह से अपने ऑयल की बीडी वैल्यू, ट्रांसफर ऑयल की बीडी वैल्यू कम हो जाएगी। कितनी होती है ट्रांसफर ऑयल की बीडी वैल्यू? 50 केवी। 30 केवी। बीडी वैल्यू होती है 50 ब्रेकडाउन वैल्यू। बीडी वैल्यू कितनी होती है? 50 केवी। अब इसमें स्टैंडर्ड आपको याद रखने का पॉइंट है कि दोनों टर्मिनल के बीच में गैप कितना mm का होना चाहिए? 2.5 mm। ये इंपॉर्टेंट है। ये चैम्बर है, इस चैम्बर में ये 2 इलेक्ट्रोड लगा देंगे, इसके अंदर ऑयल भरा जाएगा, यहाँ अपन सप्लाई देंगे, तो इन दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में ये गैप कितने एम का होना चाहिए? 2.5 mm। ये 2.5 mm। तब बीडी वैल्यू किसके अबव होनी चाहिए? 50 केवी से अबव होनी चाहिए। यदि 50 केवी से नीचे आ जाती है तो उसके बाद में ऑयल को फिल्टर करना पड़ेगा। अभी नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ने वाले ऑयल को फिल्टर कैसे किया जाएगा। तो ऑयल को क्या करना पड़ेगा? फिल्टर करना पड़ेगा। अब बीडी वैल्यू के कम होने की वजह मैंने बताई, एक वजह क्या है? मॉइस्चर को अपन अंदर नहीं जाने देंगे, तो उसके लिए अपन क्या यूज करते हैं? सिलिका जेल। तो सिलिका जेल का कलर कैसा होता है स्टार्टिंग में? ब्लू। जब ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेती है, बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब हो जाएगी, तो उसके बाद में ये कलर कैसा हो जाएगा? पिंक हो जाएगा। कैसा कलर हो जाएगा? पिंक। हल्का हल्का सा ये कलर क्या हो जाएगा? पिंक कलर हो जाएगा। अब ये कलर पिंक आपको नजर आ गया, इसका मतलब सिलिका जेल को चेंज करना है कि नहीं? करना है। उस टाइम पर अपन को सिलिका जेल को चेंज करना है। सिलिका जेल को फिर वापस ड्राई किया जाता है, पूरा प्रोसेस होता है। यदि अपने पास पूरा सिस्टम नहीं है तो अपन खुली धूप में भी इसको सुखा के कलर इसका चेंज हो जाता है, पिंक से वापस कैसा आ जाएगा? ब्लू कलर आ जाएगा। ठीक है ना? तो ये अपनी बात हुई सिलिका जेल की कि अपन यार्ड में जाएंगे, सिलिका जेल पर ध्यान देंगे। सिलिका जेल का कलर यदि आपको पिंक दिखाई देता है, इसका मतलब सिलिका जेल को आप चेंज कर देना चाहिए, अदरवाइज ट्रांसफार्मर के ऑयल में प्रॉब्लम होगी।
क्लियर है? तो ये पॉइंट हो गया फोर्थ पॉइंट। एक होता है ऑनलाइन टैप चेंजर, होता है ना ऑनलाइन टैप चेंजर। ऑनलाइन टैप चेंजर, उसकी पोजीशन को देखनी होगी, अभी उसकी पोजीशन क्या चल रही है। यदि मान लो वोल्टेज का लेवल कम हो जाता है तो अपने पास कॉल आएगा कि आप अपना टैप बढ़ाएं। अपनी टैप पहले से फुल चल रही है, तो अब जब भी अपने को आइडिया नहीं होगा टैप कितनी चल रही है तो अपन बता नहीं पाएंगे ना कि हम बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। तो इसलिए ऑनलाइन टैप चेंजर की पोजीशन देख लेनी है कि इस टाइम पर क्या चल रही है, ठीक है ना, कि OLTC की टैप चेंजर। फिफ्थ पॉइंट है ऑयल लीकेज। जब यार्ड में जाएंगे तो किसका ध्यान देंगे? ऑयल लीकेज। ट्रांसफॉर्मर के अंदर ऑयल लीकेज के कितने पॉइंट हो सकते हैं? कहां से 2 पॉइंट ऑयल का लीकेज हो सकता है? 2 पॉइंट मोस्टली 2 जगह से होता है। कौन कौन सी? फर्स्ट है पंप। पंप के वहां दोनों पाइप को ज्वाइंट किया जाता है तो बोल्ट लगाया जाता है, वो हल्के फुल्के लूज हो सकते हैं, तो वहां से ऑयल का लीकेज हो सकता है। इसके अलावा बुशिंग पॉइंट, जहां बुशिंग लगती है ट्रांसफार्मर के अंदर, वहां पर एक रिंग लगाई जाती है। उस रिंग को क्या कहते हैं? टरेट बोलते हैं ये लोग। वहां लीकेज हो सकता है, तो यदि वहां लीकेज है तो अपन ट्रांसफार्मर का शट डाउन लेंगे, उस रिंग को वापस चेंज करेंगे एंड वापस सर्विस में आ जाएगा वापस। तो ये पॉइंट है ऑयल लीकेज का। तो ये डेली देखना होता है कि ट्रांसफार्मर में से किसी पॉइंट से ऑयल का लीकेज तो नहीं हो रहा। 6 पॉइंट क्या है और क्या ध्यान देते हैं? बुशिंग में ऑयल लेवल, बुशिंग का ऑयल लेवल, बुशिंग में बुशिंग का ऑयल लेवल देखते चेक करते हैं प्रॉपर है या नहीं है। यदि बुशिंग का लेवल ठीक है इसका मतलब लोड सही चल रहा है। बुशिंग का लेवल थोड़ा कम आया हुआ है मतलब अभी लोड नॉर्मल नहीं है, अभी लोड कम है। एक होता है डिजोल्व गैस एनालिसिस रिपोर्ट, जिसको DGA के नाम से जानते हैं ये लोग। DGA डिजोल्व गैस एनालिसिस रिपोर्ट। इसमें क्या करते हैं? कंटिन्यू एक सैंपलिंग चलती रहती है जिसकी रिपोर्ट आपको स्क्रीन पर दिखाई देती रहती है। ये हर 4 घंटे में इसको नोट करना होता है। तो वहां पर ये ट्रांसफार्मर जो ऑयल होता है उसको जब गर्म करते हैं तो ये गैस जनरेट होती है। अब इन गैस के हिसाब से सीवीटी का अंदाजा लगाया जा सकता है कि ट्रांसफार्मर में फॉल्ट किस लेवल का आया है। यदि इनमें से किसी का भी पैरामीटर अप डाउन होते हैं इसका मतलब एबनॉर्मलिटी आ चुकी है, ठीक है ना। इसलिए अपन इसकी कंटिन्यू ध्यान रखते हैं और 4 घंटे में इसकी रीडिंग को नोट करते हैं। तो जैसे पीपीएम में बताया गया है H2 की वैल्यू 100 ppm से कम होनी चाहिए, CO2 कार्बन डाइऑक्साइड 2500 ppm से, CO 350 ppm से कम होना चाहिए। ये एथिलीन है C2H4 जिसको बोलते हैं, ये बिलो 50 होना चाहिए। ये एथेन है बिलो 65, मेथेन बिलो 12 और जो ये एसिटिलीन है ये बिलो 1 होना चाहिए। खतरनाक होती है, ठीक है ना। ये फायर जनरल काम करती है ट्रांसफार्मर के अंदर। तो इसकी जो वैल्यू है 1 ppm से बिलो होनी चाहिए और टोटल का जो सम है वो बिलो 720 होना चाहिए, 720 से कम होना चाहिए। तो ये डेली हर 4 घंटे में इसकी रिपोर्ट तैयार की जाती है। अब इसकी क्रॉस चेकिंग के लिए मंथली या फिर क्वार्टरली एक सैंपल लिया जाता है ट्रांसफार्मर ऑयल का, उसको प्रॉपर लैब में भेजा जाता है, वहां से इसकी वापस टेस्टिंग होती है, फिर उन डेटाओं को इनसे मैच कराते हैं कि क्या सिस्टम सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, रीडिंग गलत तो नहीं आती है। तो उस चीज का इंस्पेक्शन के बाद अब मंथली एवं क्वार्टरली इंस्पेक्शन करेंगे। तो जो डेली इंस्पेक्शन हम रेगुलर कर रहे हैं उसके अलावा अपने को क्या ध्यान देना है? डिफरेंट टेम्परेचर्स पर ऑयल के लेवल को चेक करेंगे कि इसका एक्सपांशन कितना हो रहा है और ये प्रेस कितना हो रहा है ऑयल, और
डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पर जितना ऑयल चाहिए लेवल, उतना लेवल मेंटेन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये डेली तो नहीं करेंगे, ये मंथली या क्वार्टरली एक दो बार पर चेक करके देखेंगे, ठीक है। उसके अलावा टर्मिनल जो संयोजित करेंगे उनकी टाइटनेस को चेक कर लेंगे, कोई वहाँ से लूज तो नहीं हो रहा है, अपना जो अपना अर्थ वायर होता है उनको भी चेक कर लेंगे। तो प्रॉपर टर्मिनलों के जो कनेक्शन है उनकी टाइटनेस को अपन चेक कर लेते हैं, ठीक है। उसके अलावा ट्रांसफार्मर के आसपास, क्योंकि आपने यार्ड देखा ही होगा, नॉर्मली तो अपन क्या करते हैं, वहाँ पर जो छोटे छोटे पत्थर आपने देखे होंगे, पत्थर डाल देते हैं, तो झाड़ियाँ उगती नहीं। फिर भी यदि आसपास कोई झाड़ी उग गई तो वो शॉर्ट सर्किट का कारण बन सकती है, प्रॉब्लम आ सकती है ट्रांसफार्मर में। तो वो यदि ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो उनको वहाँ से हटवा देंगे। और इस मंथ में या इन 2-3 मंथ में कोई ट्रांसफार्मर के साथ कोई ट्रांसफार्मर में फॉल्ट आया है तो उसकी ऑयल की बीडी वैल्यू जरूर चेक करवाएंगे। अदरवाइज यदि नॉर्मल ऑपरेशन रहा है तो अपन उसकी बीडी वैल्यू चेक नहीं करवाते हैं। यदि उसमें कोई फॉल्ट आया है ट्रांसफार्मर के अंदर तो अपन उस ट्रांसफार्मर ऑयल की बीडी वैल्यू को चेक कराएंगे, ब्रेक डाउन स्ट्रेंथ चेक करेंगे, जो किससे अबव होनी चाहिए, 50 kV से अबव होनी चाहिए। ये वाला टॉपिक क्लियर हो गया। डेली इंस्पेक्शन, सेकंड है मंथली और क्वार्टरली इंस्पेक्शन, और थर्ड है हाफ ईयरली एंड एनुअल इंस्पेक्शन, छमाही और वार्षिक इंस्पेक्शन। तो छमाही और वार्षिक इंस्पेक्शन में अपन एक तो फाउंडेशन को चेक करेंगे, ट्रांसफार्मर जिस पर रखा गया है उस फाउंडेशन को चेक करेंगे, उसके अंदर कोई क्रैक तो नहीं आ रहा है या ट्रांसफार्मर को शिफ्ट तो नहीं हो गई। ट्रांसफार्मर की शिफ्ट होने से बुशिंग को नुकसान हो सकता है, क्योंकि पूरा सिस्टम एकदम टाइट होता है। यदि हल्का सा ट्रांसफार्मर हिल गया है तो आपकी बुशिंग डैमेज हो सकती है, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर में शिफ्टिंग नहीं होनी चाहिए। तो ट्रांसफार्मर शिफ्ट होने की 2 वजह है, या तो वाइब्रेशन ज्यादा आ रहे हैं या फिर फाउंडेशन में कोई क्रैक आ गया, ठीक है ना। तो फाउंडेशन को एक बार अपन चेक करेंगे। सेकंड है रेडिएटर को साफ करें। तो रेडिएटर जो लगे होते हैं कूलिंग पर्पस से जो लगाए जाते हैं ट्रांसफार्मर टाइप के साइड के अंदर, उनकी सफाई करें। यदि पेंट करने की आवश्यकता पड़ी क्योंकि उनमें वाइब्रेशन बहुत होता है, ठीक है, तो पेंट करने की आवश्यकता हुई तो एनुअली उनके ऊपर पेंट भी किया जा सकता है, ठीक है। ये सफाई तो अपन प्रॉपर करेंगे। इसके अलावा पाइपों की लीकेज चेक करेंगे, जो भी अपने पानी का भी सर्कुलेशन चलता रहता है बाहर ट्रांसफार्मर के। नाइट्रोजन वाला मैंने आपको जिक्र किया था फायर एक्सटिंग्विशर के लिए, तो नाइट्रोजन वाली पाइप को चेक करेंगे। ऑयल के लिए जो पाइप है उनको चेक करेंगे, किसी के अंदर लीकेज तो नहीं, या नट बोल्ट किसी के ढीले तो नहीं होंगे, वो प्रॉपर कनेक्शन चेक करेंगे। उसके अलावा एयर सेल, एयर सेल होता कहाँ है, कंजर्वेटर के अंदर होता है, एक गुब्बारा टाइप में होता है, कंजर्वेटर के अंदर लगा होता है। इसके लगे होने की वजह से अब जो एनवायरनमेंट से एयर अपन लेते हैं आती है कंजर्वेटर के अंदर, वो डायरेक्ट ऑयल के कांटेक्ट में नहीं आती। अब वो एयर आएगी, एयर सेल के अंदर आएगी जब ऑयल अपना कंजर्वेटर से टैंक में आ जाता है, ठीक है। जब लोड बढ़ेगा तो ऑयल वापस टैंक से कंजर्वेटर में जाएगा, तो ये ऑयल इस एयर सेल को दबाएगा, तो जो एयर सेल के अंदर भरी थी वो वापस बाहर चली जाएगी, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, ऑयल का और एयर का डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं हो रहा, इससे बीडी वैल्यू काफी दिनों तक मेंटेन है, ठीक है। तो उसको चेक करेंगे कि पंचर तो नहीं हो गया। नेक्स्ट रेशियो टेस्ट, रेशियो टेस्ट कर सकते हैं। रेशियो टेस्ट क्या होता है, ट्रांसफॉर्मेशन जो रेशियो है उस रेशियो को टेस्ट करेंगे प्राइमरी टू सेकेंडरी। ओके, ओएलटीसी को टेस्ट चेक करते हैं। ओएलटीसी क्या होता है, ऑनलाइन टैप चेंजर। ये वोल्टेज को, यदि वोल्टेज का लेवल डाउन हो गया है तो उसको बढ़ाने के लिए टैप बढ़ा सकते हैं, वोल्टेज बढ़ा सकते हैं। अच्छा, ये ऑनलाइन टैप चेंजर एलवी साइड में होता है कि एचवी साइड में होता है? एचवी साइड में होता है। क्यों होता है एचवी साइड के अंदर? एचवी साइड में होने की वजह क्या है, स्पार्क कम होगा। स्पार्क कम क्यों होगा, क्योंकि करंट का लेवल कम होता है। और उसके अलावा क्या हो सकता है, कंडक्टर जो यूज होगा एचवी साइड में, उसकी साइड एलवी की साइड में, एलवी की तुलना में कम या ज्यादा, एचवी साइड में कम या ज्यादा, कंडक्टर की साइड कम होती है तो स्मूथ होगा, नंबर ऑफ टर्न ज्यादा होंगे, तो जो शिफ्टिंग है वो स्मूथ होगी,
और ज़्यादा सेट नहीं करना पड़ेगा, तो बीच में एयर कम आएगी तो स्पार्किंग कम होगी, ठीक है ना। अब वहाँ टैप चेंजिंग अपन ऑनलाइन कर रहे हैं तो स्पार्किंग की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, इसलिए इसके ऑयल का चैम्बर भी अलग बना के रखते हैं। इस ऑयल को बार बार अपने को फिल्टर करना पड़ता है, 1 साल में, 2 साल में, और थोड़े थोड़े दिनों के अंदर इसको वापस फिर 2-3 साल में चेंज भी करना पड़ता है। तो वापस पूरे टैंक के ऑयल को चेंज ना करना पड़े, पूरे टैंक के ऑयल को फिल्टर ना करना पड़े, इसलिए OLTC के लिए अलग से ऑयल का चैम्बर रखते हैं, ठीक है ना। और इसके लिए अलग से ही कंजर्वेटर होगा, OLTC टैंक के लिए अलग से कंजर्वेटर होगा, उसके लिए अलग से ही एक ब्रीदर की व्यवस्था होगी। ये पूरा एक सिस्टम अलग ही होता है। हाँ, टैंक के अंदर ही है, अलग से एक चैम्बर बना दिया जाता है OLTC के। तो OLTC के सारे नट बोल्ट हैं जितने भी, उसके अंदर जो मूविंग मेन है, जो भी है, उन सबको एक बार हम चेक करते हैं। ओके।